हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। एक बार फिर स्वागत है अपने चैनल हेल्थ ज्ञान विकास 24 में। तो फ्रेंड्स आइए बात करते हैं आज हम कोल्डमाइन सिरप के बारे में। कोल्डमाइन सिरप क्या होता है, क्या होते हैं इसके यूज, क्या होते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट और इसके प्राइस। तो आइए फ्रेंड्स वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड वीडियो शुरू करने से पहले हर रोज़ की तरह एक रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरा चैनल है हेल्थ ज्ञान विकास 24। इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना और इस वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कैसी लगी। तो आइए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स कोल्डमाइन सिरप का जो बेसिकली यूज है ये मतलब जो इसका जो मतलब यूज है वो पीडियाट्रिक बच्चों के लिए है, ये बड़ों के लिए नहीं है। जो ये केवल इसका यूज़ बच्चों के लिए किया जाता है। और इसका जो बेसिकली यूज़ है इसका है जैसे कि कोल्डमाइन, इससे कोल्ड से ही पता चल रहा है। कोल्ड मीन्स जुकाम, कफ वगैरह, सर्दी खांसी जुकाम, इसके लिए यूज़ होता है। जब बच्चों में सर्दी की समस्या बहुत ज़्यादा होती है या फिर उनके सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है या फिर उनके सीने में कफिंग की समस्या होती है बच्चों के, मतलब कफ जो छाती में कफ जकड़ जाता है या फिर जकड़ा हुआ कफ होता है उसको निकालने में भी इसका यूज़ किया जाता है फ्रेंड्स। और इसका एक और यूज़ होता है जो बच्चों की आंखों में पानी वगैरह आता है तो उस टाइम पर भी इसका यूज किया जाता है फ्रेंड्स। तो रिज़ल्ट बहुत बेस्ट है कोल्डमाइन सिरप का। और जो कोल्डमाइन सिरप के जो निर्माता हैं, मैन्युफैक्चरर हैं, वो हैं लीफोर्ड। तो लीफोर्ड कंपनी की है ये सिरप, बेस्ट रिजल्ट मिलता है इसका। तो फ्रेंड इसका जो बच्चे कभी कभी क्या होता है कि बच्चों में बहुत ज़्यादा सांस लेने में तकलीफ़ हो जाती है। बच्चे मतलब नाक एक हिसाब से नाक बिल्कुल फंस जाती है, नाक से सांस लेना बहुत मुश्किल होता है। तो उस टाइम के लिए ब्रीथिंग सिस्टम को भी अच्छे से सुधार करता है, मतलब सांस लेने में बच्चों को तकलीफ़ नहीं होगी। और बच्चों को जो बुखार आता है तो बुखार में भी इसका बेसिकली यूज़ किया जाता है। तो फ्रेंड बच्चों को बुखार भी नहीं आएगा। तो ये तो कुछ यूज़ थे इसके। बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम का सिरप है और थोड़ा बहुत बुखार में भी इसका यूज़ किया जाता है। तो ये तो इसका यूज़ हो गया। बात कर लेते हैं फ्रेंड डोसेज फॉर्म के बारे में। तो फ्रेंड्स जो बच्चे होते हैं उनको 5 ml सुबह 5 ml शाम के लिए दिया जाता है और 5 साल से नीचे हैं तो 2.5 ml सुबह शाम दिया जाता है। अगर ऐसी कोई दिक्कत लगे तो डोज के बारे में आप डॉक्टर से भी कंसल्ट कर सकते हैं, जो पीडियाट्रिक मतलब स्पेशलिस्ट होते हैं, चाइल्ड स्पेशलिस्ट, उनसे ज़रूर मिलिएगा। तो एक बार इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं फ्रेंड्स। अगर इसको सबसे बड़ी बात ये है कि वार्निंग इसकी ये है कि इसको कभी भी कंटिन्यू यूज़ नहीं करना है। ऐसे में क्या होता है, बच्चे को लीवर डैमेज होने की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं और चेहरे पर सूजन की समस्या हो सकती है। अगर ऐसी कोई कंडीशन लगे तो प्लीज़ डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें, बिना संपर्क के कोई भी मेडिसिन ना लें। आई हम्बल रिक्वेस्ट फॉर यू। और इसके कुछ और साइड इफ़ेक्ट हैं जैसे कि बच्चे की स्किन का रेडनेस हो जाना और बच्चे को वोमिटिंग जैसी समस्या होने लगे। अगर ऐसी कोई दिक्कत लगे तो प्लीज़ अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। पीडियाट्रिक स्पेशलिस्ट होते हैं, इनसे एक बार ज़रूर मिले जाके। तो ये तो इसके साइड इफ़ेक्ट हो गए। अब बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो फ्रेंड्स इसके जो प्राइस है वो है 75 रुपीज़, मतलब 75 रुपये में आपको किसी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा और बेस्ट रिजल्ट मिलता है। देखने को कोई दिक्कत भी नहीं होती है फ्रेंड्स। तो ये तो इसके छोटे सा मतलब रिव्यू हो गया, इसके यूज़, साइड इफ़ेक्ट, डोसेज फॉर्म, प्राइस। अगर ये वीडियो पसंद आई हो फ्रेंड्स तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और मेरे चैनल पर नए आए हैं तो ऐसी और वीडियो देखने के लिए आप मुझे मेरे चैनल पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और हमेशा डॉक्टर से कंसल्टेशन करें। और मेरे चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई ऑल डियर फ्रेंड्स।